इस खांसी के सिरप को घर पे बनाएं और ज़िद्दी से ज़िद्दी खांसी से निजात पाएं। इसको बना के रख लें और बड़े जो हैं वो 3 टाइम इसको 1-1 चम्मच पी लें और बच्चे जो हैं उनको सुबह शाम 1-1 चम्मच दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल है। आजकल जो है खुश्क सर्दी की वजह से हर कोई खांसी और ज़ुकाम में जकड़ा हुआ है, तो ये नुस्खा आप लोगों के लिए बहुत ही मुफीद है। आज मैं आपको किचन में मौजूद चीज़ों से खांसी का सिरप बनाना बताऊंगी, जो कि बहुत ही मुफीद और आसान है बनाने में। इसको बनाने के लिए थोड़ी सी चीज़ें चाहिए। ये मेरे पास बे लीफ हैं, तेज़पात जो होता है, ये मैंने 8 अदद लिए हैं तेज़पात। 1 लेमन, क्योंकि मुझे 1 टेबल स्पून जो है लेमन जूस चाहिए। 2 ये छोटी छोटी स्टिक जो हैं वो हैं इसकी दालचीनी की, और 5 लौंग हैं, और ये मेरे पास ब्राउन शुगर है। इन सब से मैं खांसी का सिरप बनाऊंगी। सबसे पहले जो है ये बे लीफ जो है वो तेज़पात जो हैं इनको मैं धो लेती हूँ। पानी से अच्छे से इनको धो लेना है। धो के तो फिर इनको मैं ड्राई कर लूँगी। सारे तेज़पात जो हैं इनको मैंने धो लिया है, और अभी जो है मैं इनको ड्राई कर लेती हूँ, इनका पानी खुश्क कर लेती हूँ। और ऐसे इनको सारे को पानी जो है वो साफ कर लेना है। ये मैंने पानी जो है वो खुश्क कर लिया। अब इनके हाथ से ही जो है ऐसे पीसेस कर देती हूँ छोटे छोटे। इनके मैंने पीस कर लिए हैं। स्टोव पर मैंने एक देगची रख ली है और मैंने फ्लेम ऑन कर दिया है। देगची के नीचे मैंने एक स्टैंड रखा है ताकि वो फ्लेम के ज़्यादा करीब ना हो, और इसमें मैंने 2 टेबल स्पून जो है सिर्फ पानी डाला है ताकि चीनी जो है वो जल्दी से मेल्ट हो जाए। मैंने ब्राउन शुगर ली है, आप लोग गुड़ भी ले सकते हैं। और ये मैं 8 टेबल स्पून जो है ब्राउन शुगर इसमें डालूंगी। 2 3 4 5 6 7 और 8 टेबल स्पून जो है इसमें चीनी डालनी है। और अब इसको जो है मेल्ट होने देना है। चीनी को जो है 2-3 मिनट पकाना है। अब ये थोड़ी चीनी घुल गई है और थोड़ी सी पक गई है। अब जो है इसमें मैं 1 कप गर्म पानी है ये डाल रही हूँ। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। और साथ ही जो मैंने ये बे लीफ जो है, जो तेज़पात, इनको मैंने जो रखा हुआ है ये डाल दूंगी। और इसके अंदर पकने दूंगी। साथ ही ये मैं लौंग 2 दालचीनी के पीसेस हैं और 5 लौंग है, ये भी डाल रही हूँ। अब इन चीज़ों को मैं अच्छे से पकने दूंगी। ये सिरप जो है ये आप लोग बना के रख लें, ये बहुत ही अच्छा होता है। जब भी किसी को खांसी हो तो शुरू में ही इसको लेना शुरू कर दें, तो आप लोगों को डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसको मैं लो फ्लेम पे 10 मिनट के लिए पकाऊंगी। खांसी में इन चीज़ों का कहवा भी बना के पी सकते हैं, वो भी बड़ा मुफीद होता है। इस सिरप को पकते हुए 10 मिनट हो गए हैं। अब मैं फ्लेम ऑफ कर दूंगी और इसको थोड़ा सा ठंडा होने दूंगी। अब मैं इस सिरप को इस बोतल में छान लेती हूँ।
सारा सिरप जो है वो मैंने छान लिया है। अब जो है मैं इसमें ये 1 टेबल स्पून लेमन जूस डाल रही हूँ। इसको हल कर लेते हैं इसमें। अब ये मज़ेदार सा खांसी का सिरप तैयार है। इसमें से बहुत ही अच्छा सा एक टेस्ट आ रहा है उसका, जैसे हम लोग हकीमों से नहीं लेते सिरप, उस तरह का नेचुरल चीज़ों का एक टेस्ट आ रहा है। ये सिरप बहुत ही बनाने में आसान है। इसको ऐसे बना के रख लें और ख़ुद भी पिएं और बच्चों को भी पिलाएं। बच्चे इसको शौक़ से पिएंगे। दूसरे सिरप बच्चे जो हैं वो पसंद नहीं करते। हमारे घर में जब भी कोई ऐसा मसला हो खांसी वगैरह का, तो हम लोग होम रेमेडीज़ पहले जो हैं वो इस्तेमाल करते हैं। इस तरह के नुस्खे बना के वो इस्तेमाल करते हैं ताकि फ़ौरन डॉक्टर के पास जो है ना भागना पड़े। और इसको शुरू में ही अगर हम लोग इस तरह की चीज़ें इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो बड़ी जल्दी जो है वो अफाका होता है। इस महंगाई के दौर में अब हर कोई घर में आसानी से खांसी का सिरप बना सकेगा। हमें जो है ऐसी नेचुरल चीज़ें जो हैं वो इस्तेमाल करनी चाहिए, इनका कोई नुकसान नहीं होता। आई होप कि आज के इस नुस्खे से आप लोगों को वो ज़रूर फ़ायदा पहुंचेगा। अगर आप लोगों को ये नुस्खा पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। और नेक्स्ट आने वाली वीडियो तक मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।